बदलाव एक ऐसी चीज है जिसने हमेशा से ह्यूमन सिविलाइजेशन को आगे बढ़ाया है, लेकिन फिर भी हम हमेशा अपने आप को एक दुविधा में पाते हैं। इट्स द डिलेमा बिटवीन एम्ब्रेसिंग द चेंज और स्टेइंग विद व्हाट हैज बीन फॉलोड इन द पास्ट। एंड आई थिंक इट्स लाइक अ टू एज्ड सोर्ड बिकॉज समटाइम्स यू लूज ट्रेडिशंस विद चेंज। सो व्हेन डू वी नो दैट इट्स टाइम टू लेट गो ऑफ व्हाट हैज बीन हेल्ड ऑन टू एंड एम्ब्रेस व्हाट लाइज अहेड? That's a question I had in my mind when I went to Kanoi and document life with the Manganyars. My days in Kanoi usually began with cold and foggy mornings, but I woke up to some warm music as Jalalji sat down to teach his grandsons. Or honestly, I think isse behtar shuruaat shayad nahi ho sakti thi. कागज बोला कर राम, तुम जागो मोहन प्यारा राम। आफरी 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 तू भी देखे मगर। मैं जब 7-8 साल का था जी, जब हारमोनियम मेरे पिताजी और से भी थोड़ा पहले लाया था, जब मैं हारमोनियम सीखा हुआ नहीं था, मैं जो सीखा हूँ इस हारमोनियम पे सीखा हूँ। हारमोनियम्स वर एडेड लेटर टू द म्यूजिक ऑफ द मांगनियार्स। इससे पहले वो सारंगी और कमाईचा जैसे नेटिव इंस्ट्रूमेंट्स यूज करते थे, लेकिन उनको ट्यून करना और मेंटेन करना थोड़ा मुश्किल है। इफ आई हैड द नॉलेज ऑफ म्यूजिक आई वुड हैव लव्ड टू टॉक टू जलाल जी ऑल अबाउट इट, बट अनफॉर्चुनेटली आई नो नथिंग अबाउट म्यूजिक एंड All I could have done was to fiddle around with the harmonium. Interstellar. It's actually good to see, you know, the transfer of knowledge happening in front of you. I think, obviously, there are a bunch of things that we are inventing constantly. You know, human civilization is doing that constantly. But I think, jo already available knowledge hai, wo jab transfer hoti hai aur sometimes by copying and you know seeing each other doing it and I think wo thoda underrated hai and that happens in schools and hundreds and lakhs of schools all over the globe daily to wo cheez abhi jab mere samne fir se ho rahi thi it was not something that I was seeing for the first time but it's something that you know it felt good to see these songs which have been orally transmitted in non-written form over the centuries. This video is done in association with Vigo. Vigo compares hundreds of licensed hotel websites and it shows you the cheapest fares. Vigo is present in over 113 countries, so it's especially handy if you are booking flights and hotels internationally. The Sum village is about 10 kilometers from Kanoi and 5 kilometers from the Sum sand dunes, where most of the tourist camps are situated. But as soon as we crossed the camps, the double lane road turned into a single lane road. Jalalji told me that the same road continues up to the border. There are hardly a few villages after this and it's basically just desert that crosses into Pakistan. So we have come to some town to buy some stuff over here, or it's a bit different from, you know, ऐसा feel हो रहा है थोड़ा सा border की तरफ आप नज़दीक आ गए हैं. The way people are dressed and the way they look, it's मतलब it's kind of like a different place compared to, you know, how it is in Kanoi or, you know, before that, the areas before that. Men, men, and more men. If all you see in a market are men, there's got to be something unnatural about it. Some were just sitting idle or chit-chatting in different corners of the whole scene, while others were simply going about with their business. From the vibe that I got,
it couldn't have been more obvious that this was the last town before the border. And what is amazing is that it's just hardly 4 or 5 kilometers up ahead from the place where tourists stay, और उसके थोड़ा सा आगे आके मतलब ये जगह ऐसी है कि शायद आई थिंक कोई टूरिस्ट नहीं आता हो, थोड़ा सा ही आगे आके। और कलाकार साहब सलाम, दो दुआ दो की हाल बात दो मेहरबान इस तभी ठीक था आज एक की फोटो के लिए बड़ा की या अपना मिल गया दोस्त। अच्छा ये अपना मिलने आ रहा है कल या ना करे याद है, ये हमारा सबसे मेन सिंगर आर्टिस्ट है राजस्थान के सबसे माने माने नहीं नहीं कोई जाने माने कलाकार है। जी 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 बिल्कुल, हम भी कलाकार हैं लेकिन हम थोड़ा नॉर्मल है। नहीं नहीं कोई नॉर्मल नहीं है, सब कलाकार कलाकार भाई है। जी जी है, जी हम गाते। ये जो मैंने बताया ना आपको लंगा ग्रुप के, हम हमारा दो ग्रुप है लंगा और मंगनिया, ये लंगा और मंगनिया। Soon, Jalal ji suggested me not to film too much in this area and keep the camera down as we never know who is watching us. कोई भी अगर 4-5 घर रह रहे हैं बाहर अगर जंगल में तो हम डानी बोलते हैं उनको, और उनके 100 से ज्यादा घर तो उनको गांव बन गया। We came to a dhani situated a couple of kilometers outside Kanoi, where Jalal ji's extended family members have based themselves. Abdul Khan ji. चलते देखने आए हैं, कल्चर देखने आए हैं हम, हमारा एक छोटा सा YouTube चैनल है उस पे वीडियोस बनाते हैं। आप यहीं पे रहते हैं? हाँ वो मकान पिछले वाले में, पिछले वाला मकान आपका। ये पहले हमारा ये पर पूरा परिवार जो गांव में एक साथ ही रहते, गांव में साथ रहते सब सामंतवादी गांव है, तो अब नहीं लेटरिन की जगह नहीं सब बाथरूम की जगह, फिर वो सामंतवादी लोग सुकुड़ गए, वो बोला आपकी बकरी नहीं बंद हो आपके यहाँ फंड लोग आते उनको हम आने नहीं देंगे, हमारा जाएगा उसके ऊपर ही, आप रात को गाना गाते हो आपके वो निकल में आते हैं जैसे भाई साहब आपने बनाए नहीं तो ये आप में इतना था, हम सामंतवादी हमारी औरतें देखते हैं इनको इससे हमारे को चिड़ होती है, फिर 2-4 वर्ष झगड़ा हो गया तो हमारे तो सब जैसे भाई आदमी का नेचर होना चाहिए जी जी, किसी भी देश में अंकल जी की बात बताए वो सही बात है। तो वो कुछ टाइम अच्छा था जी, तो उस टाइम जब ये फॉरन आते थे हम गाना बजाना करते थे तो कोई लोग मतलब ऐसे ही है कि यार कुछ कुछ होंगे गांव में जिनको पसंद नहीं आ रहा, पसंद नहीं आ रहा कि आपके यहाँ आते हैं वो डांस करते हैं, तो पूरा गांव तो नहीं है जी, कोई एक दो आदमी को ऐसे है होते हैं, फिर झगड़ा होने से हमने सोचा चल अपना खेत में बैठ जाते हैं, और कोई यहाँ कोई कहने वाला है ही नहीं क्यों कहा अलग से अपना जो आप फ्री हैं आप यहाँ पे बस यहाँ पे फ्री हैं। ओ आप बसों परदेस, आप बसों रे परदेस रे बालम जे मारा, झेरे मेरे बरे से मेरे बालम जे मारा, झेरे मेरे बरे से मे। The Manganiyars have been the lower caste members of the social hierarchy and they earn meager income. And still, the senior members of the Manganiyar families give a lot of importance to their relationship with their patrons. It's a long-term social contract and honestly speaking, there isn't much they can do about it. In fact, they are pretty okay with that. This is sort of the only world they've been a part all their life. And even if they have to move a little outside the village, end of the day, the village is the place where they have to live. जलाल जी से हमने काफी चीजें समझ ली है, उनसे मिलके उनके उनसे बातचीत हम 2-3 दिन से कर रहे हैं, बट जो यंग जनरेशन है जो उनके जो बच्चे हैं वो क्या सोचते हैं, वो हाउ डू दे सी दिस एज अ प्रोफेशन,
अपना क्या फ्यूचर देखते हैं, व्हाट आर देयर यू नो एस्पिरेशंस. व्हेन जलाल जी लर्न टू सिंग फ्रॉम हिज फादर मेनी मेनी इयर्स अगो, द वर्ल्ड वाज अ डिफरेंट प्लेस. लेकिन अब मागनियारों के लिए कुछ नई अपॉर्चुनिटीज ओपन हो गई हैं और उनमें से एक है टीवी शोज. नाउ आई एम नॉट गोइंग इनटू हाउ गुड और बैड द टीवी शोज आर, बट दे डू प्ले अ रोल इन गेटिंग द कम्युनिटी रिकॉग्निशन. और ऐसा इसलिए पॉसिबल है क्योंकि वो सिर्फ अपने जजमानों की पीढ़ी और शादी ब्याह के गाने नहीं गाते हैं. कबीरदास जी के, सूरदास जी के, तुलसीदास जी के, मीराबाई के भजन, उसके अलावा सूफी गाते हैं बाबा भोले शाह, शाह फरीद, सचल साईं और मोमल महेंद्रा और वही रांझा. कोई ऐसे अच्छे गाने वाले हैं जैसे सनी है, सलेमान है, हमारा वही बाल गया अभी, उससे पहले हमारा स्वरूप खान जी भी गया था और इंडियन आइडल में, और उससे पहले अमे खान जी भी गए हुए हैं. और हम अभी मेरा मैं इनसे इनके लिए कोशिश कर रहा हूँ, जो इनको इंडियन आइडल में लेके जाऊँगा, साहिल को, इनको दोनों बच्चों को, इनको मेहनत करा के लेके जाऊँगा इस साल से या अगले साल में, मेरा कोशिश जहाँ तक है. अख्तर स्टार्टेड गोइंग अलॉन्ग विद हिज फादर टू डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंट्री टू परफॉर्म व्हेन ही वाज ओनली 6 or 7 ईयर्स ओल्ड. I wanted to talk to him, so he took me to an abandoned village next to Kanoi. Actually, मैं अख्तर जी थे जिन्होंने मेरा नंबर लिया था जब हम पिछली बार आए थे तब, और फिर ये मतलब मैसेज करते रहते थे कुछ बीच-बीच में ऐसे. Being from the younger generation, Akhtar is well versed with using a tool like mobile to help his learning process and getting connected with people for work. और बीच-बीच में कुछ फोटोज भी भेजते रहते थे, फोटो या कुछ. आपने एक बार अभी भेजा था उनके साथ क्लास खेर, क्लास खेर के साथ लाइव मैंने सुना है क्लास खेर को. अच्छा जी. तो आप एज अ फ्यूचर आप क्या देखते हैं, क्या कर सकते हैं गाने की सिंगिंग में ही, मतलब सिंगिंग में? इसलिए फ्यूचर देख रहा हूँ, जो अभी काफ़ी बड़े शो आ रहे हैं, इंडियन आइडल है, द वॉइस इंडिया है, इसमें हमारे लोग काफ़ी गए हैं, अभी भी गए हैं. तो आप अभी तक गए हैं, कभी ट्राई किया आपने अभी या अभी? अभी तक नहीं गए. मैं ये सोच रहा हूँ जो हमारे लोकगीत है ना, संस्कृति, वो काफ़ी मैं सीख लूँ मेरे पिताजी से. अभी भी सीख रहा हूँ, ऐसी बात नहीं मैंने सब कुछ सीख लिया, नहीं ऐसे नहीं बोला हूँ. तो वो भी थोड़ा सीख रहा हूँ, मैंने थोड़ा हिंदी गाने भी थोड़ा समझ लूँ. और अभी मैं जो भी गाने जैसे बॉलीवुड के नए आ गए तो गूगल पे लिख बोल देता हूँ हिंदी लिरिक्स, फिर उनको कॉपी में उतार के फिर हारमोनी के पास रख देता हूँ, फिर गा लेता हूँ. अच्छी आपने ये तो देखे होंगे कोक स्टूडियो वगैरह के गाने. हाँ, तो आपको पसंद है फ्यूजन गाने? फ्यूजन मुझे बहुत पसंद है, उनको बहुत मैं प्यार भी करता हूँ फ्यूजन से. और काफ़ी जो हारमोनी वगैरह जो ट्रक देखता हूँ ना, तो बहुत मैं ये सोचता हूँ इनके पास ही रहूँ. हो लोग कुछ ना जाओ जी, हो मारे गीत कराओ जी, राजू तरसावे हो मन सकल दिखावे जी, थारी शरारत सब जानू मैं चौधरी, थारी शरारत पंगा जी मैं कगन, मर हिवड़े में नाची उकड़ी ते चंदम तारी, चांदनी हर दामन में पाती खुदी दे झूंब झूंब झूं झूंब झूंबा झूं. हो मोहरे लिया तूने सा खेला दार, खावी चिकून बारी न में किणी नाल, थारी शरारत सब जानू मैं चौधरी, थारी शरारत पंगा जी मैं चौधरी, ओ बरी बेड़ मनाती टुकड़ी मर चंदा मतारी, चांदनी मर दामन में पा दी खुदी रे झूंब झूंब झूं झुम्बा झुम्बा झूं. आप अपना हिस्ट्री है जो पास्ट है उसको कैसे देखते हो, मतलब क्योंकि एक अलग तरीका चला आ रहा है और अब ये जो है आप जैसे आपने बोला इंडियन आइडल वगैरह जो भी है, ये अलग तरीका है. हिस्ट्री हम ऐसे देखते हैं जो अभी हमारे जो कलाकार सभी कलाकार सीख गए, पहले जो समझते भी नहीं थे, पहले जजमान हम जाते थे ना तो वो सोचता ये जूते के पास कौन बैठेगा.
आप जाते हैं उनके साथ में अभी? मैं वहाँ नहीं जाता, वो जो पहले जो टाइम है ना वो अभी भी कर रहे हैं। इनको ये मालूम नहीं कि अभी दुनिया कहाँ पे पहुँची। जैसे दीपावली आ गई, दिन सारा गा लेते हैं 500 रुपये मिलते हैं। जैसे 10 के नोट हैं, 20 के, 50 के, 50 के ऊपर से नहीं। इनको ये पता नहीं कि हम कहाँ कहाँ जाते हैं, वहाँ ना जाते हैं। काफ़ी सारे शो करते हैं, किनकी शादियाँ होती हैं, किनकी जन्मदिन होती हैं, तो वहाँ स्टेज पर बैठने की बहुत इज्जत मिलती है, माइक देते हैं गाने के लिए। जैसे मैंने परफॉर्म करके वापस घर पर आ गया, फिर 10-15 दिन बैठा, अख्तर भाई कहाँ पे हैं, चला जाओ वहाँ पे। तो ऐसे करके अभी मेरी देखने में हो रही परफॉर्म आगे बढ़ते हैं। मतलब अब टैलेंट को लोग ज़्यादा पूछ रहे हैं, पूछ रहे हैं। जो जो कला है ना, वो कला के हमारी कदर जो जानते हैं वही कदर करते हैं, तो नहीं जानते वो क्या। लोकगीत है तभी ले जाते हैं, नहीं हिंदी तो वहाँ चले तो उनको क्यों नहीं बुलाते। मेरी सोच है तो यही, मैं आगे बड़ी पहचान हूँ, मुझे पूरा वर्ल्ड देखे पहचान, तो मेरी जो ख्वाहिशें हैं वो भी पूरी हुई। इन द लास्ट फ्यू डेकेड्स इन इंडिया वी सॉ अ ह्यूज पॉपुलेशन फ्रॉम स्मॉलर टाउन्स एंड विलेजेस कमिंग अप एंड मेकिंग अ लिविंग इन द सिटीज। इट वॉज द ड्रीम ऑफ अ बेटर लाइफ दैट शुड आइडियली हैव बीन अवेलेबल इन द स्मॉलर टाउन्स, बट सिंस इट वॉजंट we decided to move on. However, in this process, we didn't just leave behind our homes, we also left behind our folk culture. And it's people like Akhtar who have a lot to offer, only if we looked at what he has to offer. मैं ये सोच रहा हूँ मेरे कुछ मकान वगैरह हॉल अच्छा बना लूँ, स्कूल बच्चों को सिखाने के लिए हॉल, माइक वगैरह, हारमोनियम ढोलक वगैरह सब कुछ वहाँ रख लूँ, तो सभी वहाँ सीखें, तो हमारी परंपरा रीति ख़त्म नहीं होनी चाहिए। तो आगे जितने समय हैं चलेंगे, फिर आगे किसने देखा है, कल भी किसने देखा है। ओके ओके, चलिए। ये है दाल बाटी चूरमा राजस्थान का, इसे करके इसको लगा के खाना, और ये चूरमा भी बन सकता है इनका जी। कैसा लगा? बहुत अच्छा है, मज़ा आ गया। ये जो सब्जी है, ये ग्वार फली हमारे यहाँ पे होती है, हम लोग खाते हैं, पर इसको ऐसे नहीं किया हमने कभी, ये मैं पहली बार खा रहा हूँ इसे। अख्तर से आज हमने इंटरव्यू किया, मुझे ऐसा लगा कि वो ही वॉज क्वाइट कैंडिड इन व्हाट ही यू नो वांटेड टू शेयर, ही डिड नॉट मिंस हिज वर्ड्स, एंड ही वॉज जो उसके दिल में था वो उसने खुल के बताया, एंड आई लाइक्ड इट वेरी मच। इट्स हिज चॉइस यू नो वेर एवर ही वॉन्ट्स टू गो इन हिज करियर एंड लाइफ। ऑब्वियसली देर आर अ फ्यू थिंग्स दैट विल गेट लेफ्ट बिहाइंड इन टर्म्स ऑफ यू नो ट्रेडिशंस एंड जो पहले से चली आ रही हैं। कई बार ऐसा होता है कि जो ट्रेडिशनलिस्ट हैं उनको बिल्कुल भी चेंज पसंद नहीं होता, तो ऐसा मुझे लगता है कि कभी कभी आप कोई नई चीज़ से कोई अच्छी चीज़ लेके आएँ, और पुरानी चीज़ या कोई ट्रेडिशनल चीज़ है उससे भी कुछ अच्छा लेके आएँ, दोनों को मिक्स करके कुछ और नया अच्छा बनाएं, तो आई थिंक दैट इज़ हाउ लाइफ शुड एवॉल्व। जो फाइनल प्रोडक्ट है वो दैट इन इटसेल्फ इज़ नॉट समथिंग विच इज़ चीप, इट्स नॉट समथिंग विच इज़ अ डिग्रेडेड वर्जन, इट्स एन इवॉल्व वर्जन आई थिंक। सो दिस होल टॉक अबाउट यू नो कीपिंग थिंग्स एज दे आर, आई डोंट थिंक दैट इज़ हाउ लाइफ इज़ इधर। Life keeps on changing and evolving, so all you can do is, you know, try and adapt, try and evolve, and, you know, make life worth. This episode was the story about how, in an ever-changing world, a community is trying to break the barrier and look for what they think they deserve. In the next episode, we'll look into some of the hidden places around this region. And of course, we've all met Jalal ji and loved him in the past couple of episodes. But in the next one, I'll introduce you to another senior member of the Manganiyar family. Stay safe.